कारपेंटर साहब रुको, ये इतना लंबा आपने बनाया क्या है, पहले ये बताइए आप। सर ये हमने पेलमेंट बनाया। तो ये पेलमेट काय के लिए बनाया आपने? ये इसमें टफन ग्लास लगेगा, ऊपर दिखाओ थोड़ा। अच्छा। ये ऊपर जो जगह बनी है इसमें अच्छा। ग्लास फिक्स होगा। अच्छा। और ये अपना ये स्लाइडिंग गेट लगेंगे यहाँ पे, पूरा ये स्लाइडिंग गेट यहाँ आना है अपने अच्छा, उधर के। तो आपने ये बीच में सपोर्ट भी तो नहीं दे रखा है, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं आएगी फिर टपन ग्लास चलेंगे तो? सर ये सपोर्ट नहीं है, पाइप दे रखा हमने 2 इंच का। अच्छा। अब ये पाइप इसलिए दिया है हमने कि अभी झूले नहीं। ये अच्छा। देखिए आप, ये देखिए, इससे फुल मजबूती रहेगी ना, मतलब यूँ? अरे ये दिख नहीं रहा आपको? देखो मैं झूल रहा हूँ, इससे कभी झूलेगा क्या ये? हाँ ये तो सही। अब क्या है, अपन जैसे लकड़ी का बनाते हैं, ये प्लाई का बनाते हैं, झूल जाता। अच्छा। अपन ने क्या 2 इंच पाइप लगा दिया है, ये कभी नहीं झूलेगा। ठीक है सर। ठीक है सर।